अगर आपको बलगम वाली खांसी, सीने में जकड़न या गले में खराश की समस्या है तो अडुसुल सिरप आपके लिए मददगार हो सकती है। अडुसुल सिरप बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी आसानी से बाहर निकलती है और सांस लेने से आराम मिलता है। ये सिरप प्रोडेक्टिव कफ, सीने की कंजेक्शन और गले की जलन में राहत देने में सहायक है। हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लें और दिन में 2 या 3 बार आप ले सकते हो। ध्यान रखें, बिना डॉक्टर के सलाह से लंबे समय तक इस्तेमाल कभी नहीं करें और गर्भवती महिला, बच्चे या अन्य दवाइयों के साथ लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। ये जानकारी केवल जागरूकता के लिए है,